तो स्वागत है मेरे जोकर म्यूजिक R1 यूट्यूब चैनल में। तो ये वीडियो होने वाली है रोलैंड XP60 के बारे में, कीबोर्ड के बारे में। तो ये कीबोर्ड है लवली म्यूजिक विनायक भाई का। तो हाल ही में ये कीबोर्ड अभी 3-4 महीने पहले लिया था, तो कुछ लवली का काम आ गया है, तो ये कीबोर्ड अभी सेल कर रहे हैं। तो कीबोर्ड आप देख सकते हो कैसा कीबोर्ड है। ये कीबोर्ड अपने एरिया में भी नहीं, ऐसा कीबोर्ड लवली ने ले लिया था, पर लवली के माइंड में अभी दूसरा कीड़ा आ गया है। तो दूसरा कीबोर्ड भी लेने वाले, कीबोर्ड भी फाइनल हो चुका है। तो ये कीबोर्ड अभी बेचना चाहते हैं लवली म्यूजिक। तो फुल कंडीशन में मिलेगा कंडीशन तो आप देख सकते हो। पास में से आके दिखा दो कीबोर्ड कैसा है वो। तो लवली म्यूजिक ये कीबोर्ड बेचना चाहते हैं, तो किसी को भी लेने का हो तो ले सकते हो। कॉन्टेक्ट नंबर मैं दे दूंगा, तो कॉल करके प्राइस और फुल डिटेल आप कॉल करके पूछ सकते हो। तो प्राइस वीडियो में बताएंगे, कॉल करके पूछ लेना किसी को लेने का हो तो। बहुत ही फ्रेश कंडीशन है, एकदम न्यू। इसमें टोन भी ऑलरेडी है, इंस्टॉल है। खाली आपको लेके बजाने का है, इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगा। आगे चेक कर सकते हो। फिर डॉक्यूमेंट्स भी रेडी है कीबोर्ड के, सब मिलेगा आपको। बिल बात सब मिलेगा बॉक्स के साथ। और कवर का इसका ऐसा है, तो अपने एरिया में मिलेगा भी नहीं ऐसा कवर है। फुल बैग से 7,000 का कवर है। बैग है वो भी मिलेगा। इधर है वो रख दिया है, फिलहाल घर में रखा हुआ है। लवली मुझे कुछ कहना चाहते हैं? कुछ नहीं, बस हाँ। तो कीबोर्ड में कुछ बिल्कुल खामी नहीं है, आप आके चेक कर सकते हो। बजा के लेने का हो तो फुल उधर कंडीशन में मिलेगा। आ जाना RD तारा DS म्यूजिक में, उधर चेक करके मिलेगा आपको। और नंबर तो आपको दे दिया है, तो कॉल करके पूछ लेना। विनायक भाई का और मेरा और चंदन भाई का, राजन भाई का नंबर मिलेगा। तो किसी को भी लेने का हो तो आके चेक। एक क्लिप हम कीबोर्ड की दिखा देंगे, जरूर देख लेना आप। दिखाना चाहते हैं, ये कीबोर्ड का बैग भी है। हम बता रहे थे ना 8,000 का बैग है, वो देख सकते हो आप। फुल कंडीशन में मिलेगा, आर्मी टाइप है। ऐसा आपको कौन सी ब्रांड में नहीं मिलेगा, देख सकते हो। फुल ब्रांड है, फुल ब्रांड है बैग। प्रोटेक्शन में फुल रहेगा कीबोर्ड भी, और सेफ रहेगा उसमें बैग के साथ। देख सकते हो बैग पीछे का भी दिखा दो, पीछे का देख सकते हो, बहुत बढ़िया है। और मैं हाल ही में ये प्रोग्राम में लेके गया था R1 बैंड में, ये बहुत ही बढ़िया बज रहा था। आउटपुट भी एक नंबर देगा ये, बैंड पार्टी में एक नंबर, बहुत चलेगा ये, चलेगा और चलेगा। कुछ प्रॉब्लम नहीं बेचने का, पर लवली के म्यूजिक का हमें दूसरा कीबोर्ड लेने का है, तो इसलिए दे देने का है, ऐसा बोल रहा है लवली। और ये बेच के अभी दूसरा कीबोर्ड